खबर बाराबंकी से है, जहां अवध की धरती से निकलकर देश विदेश में भक्ति संगीत का परचम लहराने वाली प्रसिद्ध भजन गायिका शर्मा ने आज बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत का नाम रोशन कर रही हैं। हरियाणा, पंजाब, लुधियाना, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर और उत्तर प्रदेश सहित अनेक राज्यों में उन्होंने अपनी भक्तिमय प्रस्तुतियों से बता दें कि श्रोताओं का दिल जीता है। आरएनटीवी न्यूज से खास बातचीत में शर्मा ने बताया है कि उन्होंने न जाने कितनी प्रस्तुतियां दी हैं, लेकिन हर स्थान पर उन्हें श्रोताओं का भरपूर प्रेम और समर्थन मिला है। उनके योगी और मोदी पर आधारित भजनों को भी देश विदेश में खूब सराहा गया, जिससे उनकी लोकप्रियता और भी ज्यादा बढ़ती हुई नजर आई है। नमस्कार, आप देख रहे हैं आरएनटीवी न्यूज चैनल। आपको बता दें, पूरे देश में अपने भजनों की प्रस्तुतियां देकर जो है शर्मा सिस्टर्स जो है इनका बड़ा शंखनाद हो रहा है। और उत्तर प्रदेश के बाराबंकी जिले के अवध नगरी की बात करें तो बाराबंकी जिले के हैदरगढ़ में आज जो है प्रसाद बीतल परिवार के बैनर तले अपनी प्रस्तुतियां देने यहाँ पर आई है। तो ऐसे में इनके भजनों की अगर हम बात करें तो एक नहीं सैकड़ों इनको जो है ऐसे प्रमाण पत्र मिले हैं और जो मतलब सम्मानित किए जाने वाले मामले अपडेट हुए हैं। और ऐसे में देश और दुनिया में लगातार इनके भजनों को लेकर लगातार श्रोतागण बढ़ रहे हैं और ऐसे में भजनों को सुनने के लिए आगे आ रहे हैं। आज यहाँ पर लाखों की संख्या में मतलब जो श्रद्धालु हैं, श्रोतागण है, उमड़े हैं। तो ऐसे में आइए जानते शर्मा सिस्टर्स हमारे बीच में है, क्या कहेंगे आरएनटीवी न्यूज चैनल के माध्यम से। आज हम लोग हैदरगढ़ में है, युवा समिति के बीच में। आज बहुत आनंद आया, बहुत भक्त उमड़े और सभी ने बहुत आनंद लिया दरबार में। ऐसे में अगर हम बात करें, आज आप आए हैं बाराबंकी जिले के हैदरगढ़ में, अगर हम अवध क्षेत्र की बात करें, अयोध्या की बात करें, या मथुरा की बात करें, या काशी की बात करें, या हरियाणा की बात करें, तो किन किन राज्यों में आपकी प्रस्तुतियां आपने दी है और कहाँ कहाँ क्या अपडेट आया सामने? हम लोगों ने बहुत अनलिमिटेड क्षेत्रों में प्रोग्राम किए हैं, कीर्तन किए हैं और उत्तराखंड, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, कोलकाता, अनलिमिटेड कि हम बता भी नहीं सकते हैं। और बहुत आनंद आता है क्योंकि सब जगह बाबा के, माता रानी के लोग भजन सुनने आते हैं, तो सबकी नजरें वैसी होती हैं और बहुत आनंद के साथ सब हमारे साथ झूमते हैं, आनंद लेते हैं। देखिए, साफ रूप से अगर हम बात करें, जो शर्मा सिस्टर्स हैं, कानपुर से आई हैं, इनका पूरे देश में जो है बड़ा शंखनाद भजनों को लेकर जारी है। और ऐसे में अवध नगरी के बाराबंकी जिले में भी इनके भजनों की प्रस्तुतियां जो है आज प्रसाद बीतल परिवार के बैनर तले आयोजित हुई। और ऐसे में यहाँ पर बड़ी संख्या में जो श्रोतागण थे, दर्शक थे, भजनों की प्रस्तुतियां सुनकर आनंदित हो उठे। ऐसे में साफ रूप से शर्मा सिस्टर्स जो बहने हैं, इनका कहना है कि अभी तो भारत में केवल शुरुआत है, कि अभी विदेशों में भी इनके भजनों को सुनने के लिए जो श्रोतागण हैं और जो भक्तगण हैं वो जरूर आगे आएंगे। आरएनटीवी न्यूज चैनल के लिए बाराबंकी से जितेंद्र शुक्ला। बच्चों की जान लेने वाले कफ सिरप को लेकर अलीगढ़ ड्रग विभाग ने सख्त मोड़ में ताबड़तोड़ कार्रवाई शुरू कर दी है। तमिलनाडु और मध्य प्रदेश में कफ सिरप से हुई बच्चों की मौत ने पूरे देश को झकझोर दिया है और इसी के मद्देनजर डीआईजी के नेतृत्व में जिले भर में कफ सिरप की एक एक शीशी की जांच की जा रही है। आयुक्त खाद्य सुरक्षा लखनऊ के आदेश पर यह विशेष अभियान शुरू किया गया। अब तक 21 सैंपल जन औषधि प्रयोगशाला भेजे जा चुके हैं, जिनमें आज लिए गए 8 सैंपल भी शामिल है। डीआईजी ने स्पष्ट किया है कि किसी भी स्तर पर लापरवाही पाई गई तो औषधि अधिनियम के तहत कड़ी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने जनता से अपील की है कि डॉक्टर की सलाह के बिना कोई दवा ना ले, क्योंकि एक गलत दवा किसी की जान ले सकती है। तमिलनाडु और जो मध्य प्रदेश में कफ सिरप से जो दुखद मृत्यु हुई है बच्चों की, उसी के संबंध में आयुक्त महोदय द्वारा खाद्य सुरक्षा औषधि प्रशासन लखनऊ द्वारा जो है दिशा निर्देश जारी किए गए हैं और उसी के अनुपालन में जो है आज का ये मूवमेंट चलाया गया, जिसमें कि पीडियाट्रिक कफ सिरप के जो सैंपल लिए गए और इन्हें जांच हेतु जन विश्लेषक प्रयोगशाला जो है भेजा जाएगा। और जहां पर भी कोई भी लापरवाही किसी भी स्तर पर जो है दवा दुकानदारों द्वारा या सप्लाई चेन में जो भी गड़बड़ी पाई जाएगी और संबंधित के विरुद्ध जो है कार्रवाई औषधि प्रसाधन सामग्री अधिनियम 1940 में निहित प्रावधानों के अंतर्गत की जाएगी। अभी तक कितने सैंपल लिए गए? अभी तक जो है पूर्व में 13 सैंपल जा चुके हैं जांच विश्लेषण हेतु और आज दिनांक को जो है 8 सैंपल जो है लिए गए हैं टोटल, जिन्हें जन विश्लेषक प्रयोगशाला प्रेषित किया जाएगा जांच।
लोगों से क्या एडवाइस देना चाहेंगे? लोगों से हम यही एडवाइस देना चाहेंगे कि कोई भी दवा को डॉक्टरी सलाह पर ही लें, उसका सेवन डॉक्टरी परामर्श के अनुसार करें, कोई भी अपने स्तर पे दवा नहीं। कफ सिरप हो या कोई भी दवाई हो, जो है डॉक्टर की सलाह पर ही दवाई लें। अपने आप कोई भी दवा का सेवन ना करें जो कि जिससे कि जनमानस को कोई हानि हो, ऐसा कुछ भी कार्य स्वयं कदापि ना करें। कब तक कंटिन्यू रहेगा ये लगातार अनवरत जारी रहेगा जब तक शासन से कोई भी अग्रिम दिशा निर्देश जारी नहीं किए जाते, जब तक जारी रहेगा। खबर सोनभद्र से है, जहां पन्नूगंज थाना क्षेत्र के रामगढ़ में ट्रैफिक पुलिस की मनमानी और अभद्र व्यवहार का वीडियो वायरल हो रहा है। बता दें कि ऑटो चालक के साथ गाली गलौच और बिना दस्तावेज चालान काटने की घटना ने लोगों में आक्रोश बढ़ाया है। पुलिस प्रशासन ने दोषी अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई की मांग उठाई है। कौशाम्बी में पुलिस अधीक्षक के कौशल नेतृत्व और क्रैकडाउन मिशन के तहत थाना मेहवाघाट पुलिस ने 20,000 की लूट करने वाले गैंग के शातिर सदस्य को गिरफ्तार किया। पकड़ा गया आरोपी मुठभेड़ में बता दें कि पैर में गोली लगने के बाद घायल होकर पकड़ा गया। इस अपराध में 15,000 का इनाम भी घोषित था और पुलिस को मिली सटीक सूचना के आधार पर इलाके में घेराबंदी की गई है, लेकिन आरोपी ने पुलिस टीम पर फायरिंग शुरू कर दी। जवाबी कार्रवाई में उसे गोली लगी और घायल अपराधी को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। 2025 को थाना प्रभारी मेहवाघाट द्वारा पुलिस टीम के साथ अलबरा रोड पर मुखबिर की सूचना के आधार पर संदिग्ध वाहन की चेकिंग की जा रही थी। तभी एक मोटरसाइकिल सवार को आता देखकर पुलिस टीम द्वारा उसे रुकने का इशारा किया गया। वह रुकने के बजाय तेजी से मोटरसाइकिल लेकर के भागने लगा। पुलिस टीम द्वारा घेराबंदी करके उसे रोकने का प्रयास किया गया तो उक्त द्वारा पुलिस टीम पर जान से मारने की नीयत से फायर किया गया। पुलिस द्वारा जवाबी कार्रवाई में एवं आत्मरक्षार्थ फायर किया गया, जिसमें एक गोली संबंधित के पैर में लगी है, जिससे वह घायल होकर के गिर गया। और तलाशी करने पर उसके कब्जे से एक अदद 315 बोर तमंचा व 2 जिंदा कारतूस व एक खोखा कारतूस उसका नजदीक ही बरामद हुआ है और एक मोटरसाइकिल अपाचे नीले रंग की जिसका नंबर यूपी 73 AB 1450 बरामद हुआ है। अभियुक्त की पहचान रचित पुत्र छेदीलाल थाना संदीपन घाट जनपद कौशाम्बी के रूप में हुई है, जो कि मुकदमा अपराध संख्या 102/25 में लूट के अपराध में वांछित था। उसका एक साथी पूर्व में 19 जुलाई को मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार करके जेल उसको भेजा जा चुका है। तब से यह अभियुक्त फरार चल रहा था। उसके ऊपर पहले से कई मुकदमे हैं।